दिग्रस तहसील में शुक्रवार दोपहर के समय अचानक हुई बेमौसम बारिश और ओलावृष्टि ने किसानों को बड़ा झटका दिया है। इस प्राकृतिक आपदा के कारण मक्का, गेहूं और चना जैसी प्रमुख फसलें बड़े पैमाने पर नष्ट हो गई है, जिससे किसानों पर आर्थिक संकट गहरा गया है। तेज हवाओं के साथ हुई बारिश के चलते खेतों में खड़ी फसलें बुरी तरह प्रभावित हुई है। कई स्थानों पर फसलें जमीन पर गिर गई, जिससे उत्पादन में भारी गिरावट की आशंका जताई जा रही है। नुकसान से चिंतित किसानों ने प्रशासन से तत्काल हस्तक्षेप की मांग की है। किसानों का कहना है कि राजस्व विभाग जल्द से जल्द पंचनामा कर वास्तविक स्थिति का आकलन करे और सरकार तत्काल मुआवजे की घोषणा करे। किसानों ने यह भी मांग की है कि प्रभावितों को शीघ्र आर्थिक सहायता दी जाए ताकि वे इस संकट से उबर सके और आगामी खेती के लिए तैयार हो सके।